morning all of you. I welcome you all in CP online classes. My name is Arvind Dubey and today I am going to teach you lesson number 5th. The thieves who couldn't help sneezing. थीप्स तो आप जानते हैं, थीप का प्लूरल है चोर. हु कुड नॉट मतलब जो नहीं जानता था. हेल्प स्नीजिंग, स्नीजिंग मतलब होता है छींकना. तो इसको हम पढ़ते हैं और देखते हैं इस स्टोरी में क्या है. द थीप्स हु कुड नॉट हेल्प स्नीजिंग. स्नीजिंग मतलब छींकना, थीप्स मतलब चोर, हु कुड नॉट मतलब नहीं जानते थे. वो चोर जो छींकना नहीं जानते थे. कुड नॉट हेल्प स्नीजिंग जो मतलब जो नहीं कर सके छींकने में सहायता, स्नीजिंग. हैव यू एवर हैड टू गेट आउट अ डिफ़िकल्ट सिचुएशन थ्रू शेयर प्रेजेंस ऑफ माइंड. क्या आपको कभी किसी विषम परिस्थिति में आपने अपने आप को फंसते हुए देखा है. हैव यू एवर हैड गेट टू डिफ़िकल्ट सिचुएशन थ्रू द शेयर. शेयर का मतलब होता है बहुत ही अटर, प्योर, थिन प्रेजेंस ऑफ माइंड. मतलब कभी आपने अपनी प्रेजेंस ऑफ माइंड का प्रयोग करते हुए किसी विषम परिस्थिति में फंस के देखा है जिसमें आपको अपनी प्रेजेंस ऑफ माइंड का यूज करना पड़े, अपने बहुत ही प्योर और थिन माइंड का यूज करना पड़े. क्या आपको कभी ऐसा फंसना पड़ा है. शेयर योर एक्सपीरियंस, अपने अनुभव को शेयर करिए विथ द क्लास, अपनी कक्षा में. नाउ रीड दिस स्टोरी अबाउट अ यंग बॉय who falls into trouble and tries to get out of it with the help of his wits. Who falls into trouble, जो परेशानी में घिर चुका था, and tries to get out, जो कोशिश करता है उससे बाहर निकलने का, of it with the help of his wits, अपने दिमाग, अपनी बुद्धि से. wit मतलब होता है बुद्धि, दिमाग से. through with more flair and than required, जो बहुत ही फ्लेयर का मतलब होता है नेचुरल, टेम्पर मतलब अपने नेचर से, अपने टेम्पर से, जो कि वहाँ पे ज़रूरत थी, जो डैन रिक्वायर्ड जिसकी ज़रूरत थी, उससे वह बचने की कोशिश करता है, निकलने की कोशिश करता है. Many years ago when oak trees, now past their prime, were about as large as elderly gentlemen. हाँ सर, हाँ दे दिया हूँ सर, चेक कर रहे हैं बगल में शायद. हिंदी का और फिजिक्स साइंस का था तो दे दिया हूँ. बहुत ही ज़्यादा ईमानदारी दिखाने वाला. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि हुज नेम वाज हर्बर्ट, जिसका नाम क्या था, हर्बर्ट था. ही वाज अबाउट 14 ईयर्स एज, वह लगभग 14 साल का था. ही वाज अ रिमार्केबल फॉर हिज कंड्योर एंड लाइटनेस ऑफ हार्ट एज फॉर हिज फिजिकल करेज, ऑफ विच इंडीड ही वाज अ लिटिल वेन. ऐसा देखा गया है, ऐसा बताया गया है कि ही वाज अबाउट 14 ईयर्स एज, वह लगभग 14 साल का था. एंड वाज ए रिमार्केबल फॉर हिज कंड्योर, और कंड्योर मतलब बताया था कि अपनी ईमानदारी के लिए वह जाना जाता था. एंड लाइटनेस ऑफ हार्ट एज फॉर हिज फिजिकल करेज, और उसके हृदय में, उसके दिल में जो लाइटनेस थी, जो एक प्रकार की हम कह सकते हैं एक प्रकार का उजाला जो था, वह उसके हृदय में फॉर हिज फिजिकल करेज, वह उसके फिजिकल करेज की वजह से था. उसके अंदर बहुत ज़्यादा साहस था, ऐसा बताया गया है. फॉर विच इंडीड ही वाज अ लिटिल वेन, जबकि वह वास्तव में बहुत ही छोटा और साहसी बच्चा था, लिटिल वेन का था. तो ये आपका 1 पैराग्राफ आज फिनिश किया हूँ. फ्रॉम टुमारो यू कैन गेट नेक्स्ट पैराग्राफ. फिर से एक बार मैं इसको बता दे रहा हूँ. मेनी ईयर्स अगो व्हेन अ ओक ट्री नाउ पास देयर प्राइम, बहुत समय पहले जब एक की बात है जब जैसा कि एक पेड़, एक ओक ट्री जितना पुराना हो जाता है, उतने ही उम्र का लगभग एक व्यक्ति अपने बेटे के साथ वेसेक्स नामक जगह पर रहता था, जो कि खेती करता था. लार्ज एज एल्डरली जेंटलमैन वॉकिंग स्टिक
लिव्ड इन अ वेसेक्स यौमैन सन हुज नेम वाज हबर्ट, जिसका नाम क्या था, ह्यूबर्ट था। ही वाज अबाउट 14 ईयर्स ऑफ एज, वो लगभग 14 साल का था। एंड वाज एज रिमार्केबल फॉर हिज कंडेवर, जो अपनी ईमानदारी के लिए जाना जाता था। द क्वालिटी ऑफ बीइंग ऑनेस्ट एंड लाइटनेस ऑफ हार्ट, जिसके हृदय में बहुत ही उजाला था। उजाला, हृदय में उजाला का मतलब ये हुआ उसका हृदय बहुत कोमल था, बहुत अच्छा था। फॉर हिज फिजिकल करेज, वो अपने फिजिकल करेज के लिए भी जाना जाता था। ऑफ विच इंडीड ही वाज लिटिल वेन, जो वास्तव में थोड़ा बहुत, वेन, वेन का मतलब व्यर्थ भी होता है, वेन मतलब होता है नस भी होता है। वाज अ लिटिल वेन, तो कहीं कहीं ही वाज अ लिटिल वेन, कहीं कहीं वो लिटिल वेन भी हो गया। तो इंडीड ही वाज लिटिल वेन, कहीं न कहीं उसके अंदर ये चीज़ें थी जिसका उसको फ़ायदा भी होता था और नुकसान भी होता था। तो इसको नेक्स्ट पैराग्राफ हम कल से देखते हैं। थैंक यू, हैव अ गुड डे।